आदाब, मैं हूं मोहम्मद अनस सिद्दीकी। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स। दिल्ली का जंतर मंतर सियासत का अखाड़ा बनता जा रहा है। प्रियंका रेड्डी को लेकर के हर रोज़ कोई ना कोई दुकान सियासी तौर पर जम जाती है, दुकानदारी होने लगती है। लेकिन हमारे साथ आज मौजूद हैं भ्रष्टाचार उन्मूलन महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष DK चोपड़ा जी। चोपड़ा साहब, क्या कहेंगे इसको लेकर के? हम देखिए, अगर आप ये बात कहने जा रहे हैं कि यहाँ पे सियासत का अड्डा बन गया है, तो जंतर मंतर बनाया इसलिए गया है कि जो भी सियासत से आपको समस्याएं हैं, आपको पता होगा, पहले तो हम लोग पार्लियामेंट स्ट्रीट पे जब लाल बहादुर शास्त्री थे तो जंतर वहाँ तक संसद भवन तक जाते थे और ट्रांसपोर्ट भवन वगैरह पे बैठ के हम सारा प्रोग्राम करते थे। ये 1966 की बात बता रहा हूँ मैं। उसके बाद बोट क्लब हो गया, बोट क्लब पे काफ़ी देर हम लोग बैठे रहे। फिर ये जंतर मंतर पूरा एक्सटेंडेड था, पूरा का पूरा था, सारे में यही काम होता था। अब ये जंतर मंतर सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन से सिर्फ सुबह से लेकर शाम के 5 बजे तक ही अलाउड है। तो वैसी सत्ता जो है हमको तंग कर रही है, जो भी दुखी आत्माएं हैं जो अपनी बात कहना चाहती हैं, जबकि देश आज़ाद हो गया है, हर नागरिक आज़ाद हो गया है। पर आज़ादी किसको मिली? हर आज़ादी जो है वो ऑन सेल है। अगर आप पैसे देंगे तभी आपको आज़ादी मिलेगी, वरना कुछ नहीं मिलेगी। सारी सत्ता, पुलिस, सब यही काम कर रहे हैं। इनको लगता है कि हम लोग जो है जनता को लूट लेंगे, एक वोट 150 रुपये की खरीद के, दारू दे के खरीद के, और इनको 5 साल के लिए लूट लेंगे। ये बेवकूफ़ लोग हैं, हम बड़े इंटेलिजेंट हैं। तो ये जो इंटेलिजेंस है इनकी बंद करनी पड़ेगी। सत्ता में 5 साल के लिए आने से पहले जनता को, इन सबको अच्छी तरह देख परख के जिताना है, ताकि वो लोग समाज का 5 साल काम कर सकें और सत्ता से किसी को भी कोई समस्या ना हो, ऐसा माहौल बनाना है। सत्ता हेल्प करने के लिए होती है, ना कि उनका बुरा करने के लिए होती है। तो इसलिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सत्ता का अखाड़ा तो बनने वाला ही है और बनता रहा है। यहीं से नए नए नेता पैदा होते रहे हैं। राजनारायण भी पहले यही चक्कर काटा करता था। तो ये सत्ता का अखाड़ा तो शुरू से ही रहा है और सत्ता को बदलने के यही एक जगह है जहाँ पे आप खड़े हुए उनके खिलाफ कुछ बोल सकते हैं, अदरवाइज आप बोल ही नहीं सकते हैं। अभी जैसा आपने कहा कि सब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है, सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दी है कि आप अपनी अभिव्यक्ति कर सकते हैं सत्ता के खिलाफ, शासन के खिलाफ। लेकिन देखा जा रहा है कल स्वाति मालीवाल, दिल्ली महिला आयोग की चेयरमैन, रात को काफ़ी देर रात तक बैठी रही और जबकि 5 बजे तक का यह नियम है। तो ये जो है नियमों का जो उल्लंघन हुआ, एक पार्टी विशेष को यह इजाज़त दी गई, जबकि आम आदमी या धरने पे बैठने के लिए आते हैं, पुलिस को इन्फॉर्म करते हैं ईमेल के द्वारा, लेकिन उनको परमिशन नहीं मिलती। इसको क्या कहेंगे आप? नहीं, वो स्वाति माहीवाल ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ढंग से कुछ करने का प्रयास किया, इसलिए उसको यहाँ से हटा के अब राजघाट भेज दिया गया है। क्योंकि यहाँ उसके साथ लोग भी ज़्यादा आए होंगे, तो ज़्यादा लोग आने से जो अवस्था फैलेगी और भी 10 लोग जिन्होंने धरना दिया हुआ है उनको समस्या होगी। तो वो लोकल लीडर है वो, ये तो लोग कई लोग बाहर से आए हुए हैं या बम्बे से कहीं और से आए हैं, तो वो देश की पार्लियामेंट के खिलाफ बोल रहे हैं ये जो लोग बैठे हैं यहाँ पे। तो इनको मिलना चाहिए, उसके लिए स्पेशल पॉलिसी करना चाहिए। आपको अगर याद हो तो जनसंख्या के लिए यहाँ पे एक बार आए थे वो उस लोग सुदर्शन टीवी वाले, तो उनको शाम को 6 बजे की परमिशन दी गई थी, रात के 9-10 बजे तक बैठे रहते। तो हर एक का जैसा भी उसका बिहेवियर है या जैसे भी लोग उनके साथ हैं, उस तरह का उनको प्रोग्राम करने की इजाज़त दी जाए। तो मुझे नहीं लगता कि यह बुरी बात है, उसको राजघाट पे जगह दे दी है, बात तो वही है। चोपड़ा साहब, आप जो है जो चला रहे हैं भ्रष्टाचार उन्मूलन महासंघ, भ्रष्टाचार जो है जब चुनाव चिन्ह दिया जाता है पार्टी की तरफ से और चुनाव चिन्ह को लेकर पैसे का लेन देन होता है, खरीद फरोख्त होती है, हॉर्स राइडिंग होती है, अगर ये चुनाव चिन्ह के बजाय व्यक्ति का या फोटो हो, व्यक्ति का नाम अगर उसने काम किया हुआ है तो जनता उसको पहचानने की, जनता वोट भी देगी, फिर पार्टी का वो कार्यकर्ता नहीं बल्कि जनता का प्रतिनिधि है। क्या कहेंगे? नहीं, ये बात तो ठीक है आपकी कि जो वोट होना चाहिए वो कैंडिडेट को होना चाहिए, ना कि पार्टी को होना चाहिए। मैंने देश में देखा है पर्टिकुलर नेता के लिए वोट किया जाता है, पूरे पार्लियामेंट के लिए कहते हैं जी उसको वोट कर रहे हैं, जबकि लोकल कैंडिडेट जो होता है इतना गंदा घटिया होता है आप पूछ नहीं सकते। तो ऐसा ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। हम ही ने ये इलेक्शन में फ़ोटो लगवाई है, ईवीएम मशीन पे जो फ़ोटो है हमने लगवाई है और उसके लिए हम यहाँ जंतर मंतर पे भी धरना दे चुके हैं। हम तो चाह रहे हैं कि हम जो अन्ना हजारे के साथ हैं और अन्ना हजारे भी ये चाहते हैं कि अब जो है चुनाव चिन्ह हट जाए। तो चुनाव चिन्ह हट जाएगा तो हम 1 to 1 बात कर सकेंगे। अब पर एक बात समझें आप, ये जनता जो है, क्या ये जनता जानती है कितने लोग खड़े हैं उनके ब्लॉक से? उनको भी नहीं पता, वो भी मिले हुए हैं, उनको नहीं पता है। उनको पहले सारे व्यक्तियों को मिलना चाहिए, सुनना चाहिए, बुलाना चाहिए, उनका प्रोग्राम पूछना चाहिए, उनका एजेंडा क्या है पूछना चाहिए,
फिर इसको वोट करना चाहिए। आप दारू की बोतल पे, मैं अनपढ़ हूँ जी, दारू की बोतल बिक जाते हैं। मुझे इस देश में कोई ना अनपढ़ मिला है ना कोई वो मिला है, क्या नाम है, गरीब मिला है। जो आदमी मेहनत करता है उसको 400-500 रुपये मिल जाते हैं। और किसी भिखारी को भी, आप अंधे भिखारी को भी खोटा सिक्का दोगे ना, फेंक के मारता, उसको भी पता है ये खोटा है। तो अपने लिए सब पढ़े लिखे हैं, अपने हिसाब से सब लोग पढ़े लिखे हैं, इसलिए ऐसा नहीं कहना चाहिए आपको यहाँ कोई गरीब है। अगर काम करेगा, मेहनत करेगा तो सभी लोग अमीर हो जाएंगे और उनका टाइम अच्छा कटेगा। चोपड़ा साहब का मानना है कि कोई सियासत नहीं है, बल्कि सियासत को एक्सप्रेस करने का, सियासत को अपने उद्गार करने के लिए ये जंतर मंतर की जगह दी गई है। यह राजनीति नहीं है और हर आदमी को अपनी बात करने का अधिकार है। देखते रहिए वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स। मैं मोहम्मद अनस सिद्दीकी।